इसी तरह अगर आप ब्लैक फेस बजी को एक कैरियर बजी के साथ ब्रीड करेंगे तो 50% ऑफस्प्रिंग ब्लैक फेस होंगे और 50% कैरियर। लेकिन अगर आप दो कैरियर बजीज को आपस में क्रॉस करवाते हैं तो 25% बजीज ब्लैक फेस होंगे। अगर आप दो ब्लैक फेस बजीज को आपस में क्रॉस करवाते हैं तो आपके पास सारे ऑफस्प्रिंग ब्लैक फेस होंगे